दोस्तों जैसे ही ये लड़की लॉलीपॉप को खाने वाली ही होती है तभी लॉलीपॉप नीचे गिर जाता है तो उठाकर खाने लगती है, लेकिन खाती नहीं है। तभी उसको घास में फेंकने जाती है, लेकिन फेंकती नहीं है। फिर अपने बच्चे को देने जाती है, लेकिन देती नहीं है। फिर ये अपने हस्बैंड को देने जाती है, लेकिन देती नहीं है। फिर स्विमिंग पूल में फेंकने जाती है, लेकिन फेंकती नहीं है। फिर डस्टबिन में फेंकने के लिए जाती है, लेकिन फेंकती नहीं है। उसके बाद पानी से धोने के लिए जाती है, लेकिन धोती नहीं है। उसके बाद आगे जो लड़की करती है ना, वो देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन वो देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहे। तभी ये लड़की चींटियों को लॉलीपॉप दे देती है तो चींटी लॉलीपॉप